एक रूम दिखाना जरा, एकदम लग्जरी। ओए, ऐसे क्या घूर रहा है? लड़की नहीं देखा है क्या? नहीं सर, ऐसा कुछ भी नहीं, आप गलत समझ रहे हैं। और मुझे तो ऐसा लगता है कि तूने कभी हॉट लड़की देखी ही नहीं। क्यों बेबी? कैसी बात कर रहे हैं सर? तो क्या है ना कि मेरा आज ही डाइवोर्स हुआ है। सच में इस होटल के मालिक हो या मुझे ऐसा लग रहा है? हाँ सर, मैं ही इस होटल का ओनर हूँ। वैसे सर, अगर बुरा ना माने तो आपसे एक बात पूछूं, आप इनके साथ टाइम पास कर रहे हैं या फिर आप सच में इनसे प्यार करते हैं? प्यार? प्यार जैसे वर्ड ना एडजस्ट नहीं करते मेरे डिक्शनरी में। इसका पति क्या सोचता होगा कि धोखा दे रही है उसे। चले बेबी? तुम चलो, मैं भी आती हूँ। लेकिन प्लीज, मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती। तुम मुझे छोड़ना मत, डिवोर्स मत लेना मुझसे। शट अप साक्षी, अपने झूठ को मेरे झूठ से कंपेयर करने की कोई जरूरत नहीं है। अब जाओ, एंजॉय करो।